बच्चों को बार बार आती जाती खांसी किसी गंभीर बीमारी का संकेत तो नहीं। किसी बच्चे को बार बार खांसी आती ठीक हो जाती है, मौसमी खांसी, रात की खांसी, दौड़ने वाली कि बच्चा जब दौड़ता है तो खांसी आती, तो ये अब गोलकीपर हो गया है, अब सेंटर फॉरवर्ड नहीं खेलता है। हाँ, एक्सरसाइज इंड्यूस अस्थमा की बात अभी हम लोग जब करेंगे, तो कहने का मतलब ये है कि अगर बार बार खांसी आती है, वीजिंग होती है, सरसराहट होती है, तो ये अस्थमा हो सकता है। कृपा करके डॉक्टर को दिखाएं और समुचित इलाज कराएं। प्रेत ईजी द्वारा जनहित में जारी।